दोस्तों, द ग्रे इंडिया चैनल में सबका स्वागत है। तो जिन लोगों ने अभी तक ग्रे इंडिया चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से ग्रे इंडिया चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी हर नई वीडियो का अपडेट आप तक पहुंच सके। और दोस्तों, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। जैसे कि आज हमारे साथ गिल सनप्रीत जी हैं, काफ़ी अच्छे फोटोग्राफर आर्टिस्ट हैं। तो चलिए दोस्तों, आज हम डीजे रोनिन एस की अनबॉक्सिंग करते हैं और जो इसकी सेटिंग्स है, बेस्ट सेटिंग, और इसका जो फीचर है, इसकी बैलेंसिंग है और इसके जो छोटे छोटे बटन लगे हुए हैं उसके बारे में हमारे गिल सनप्रीत जी बताएंगे और अनबॉक्सिंग मैं करता हूं। तो जैसे कि यहाँ पे आपको सबको पता है कि मेरे ड्रोन के ट्यूटोरियल सभी ने देखे हैं। इसके लॉक दिया गया, लॉक को बाहर की तरफ पुश करना है और इस तरह से घुमा देना है। ये बिल्कुल सेम जो बैग है, बैग का लॉक है, उसी तरह से दिया गया है जैसे पैंटम 4 की सीरीज है, ड्रोन की सीरीज है, उसके बीच में लॉक दिया गया है। तो काफ़ी अच्छा ये बैग डिज़ाइन किया गया है। तो देख सकते हैं, मैं थोड़ा सा अप कर दिखा देता हूँ। तो बीच में सबसे पहले एक एक करके हमारे गिल साहब बताएंगे कि क्या क्या इनके साथ एक्सेसरी मिलती है और इसे अनबॉक्स करते हैं और इसकी बैलेंसिंग करेंगे। सबसे पहले बैलेंस करेंगे अपने कैमरे को, किस तरह से करना है। चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम जो इसका मेन होता है गिम्बल, वो यही पार्ट है जिसके अंदर 3 मोटर्स लगी होती हैं, जिसके कारण हम इन्हें 3 एक्सेस गिम्बल्स कहते हैं। 1, 2 एंड 3, इसे 3 मोटर्स हैं इसके अंदर। ये मेन फंक्शन इन्हीं का है। और इसके साथ हम देखते हैं इसकी ग्रिप एंड बैटरी दोनों इसी में है और ये बहुत ही अच्छी बिल्ड क्वालिटी है इसकी। फिर हम देखते हैं इसका ट्राइपॉड स्टैंड, जो कि एक एडिशनल ग्रिप भी है इसकी। और ये बहुत ही अच्छा इसका प्रोडक्ट है। बहुत ही अच्छे से इसकी बिल्ड क्वालिटी बनाई गई है, बहुत ही अच्छे से इसको डिज़ाइन किया गया है। और एक बहुत ही अच्छा लेदर पाउच है। देखिए इसके अंदर बहुत सारी वायर्स हैं जो अलग अलग कैमरास एंड बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें, जैसे कि ये लेंस को सपोर्ट करने के लिए अगर आप 70-200 लगाएंगे तो उसकी लेंस के सपोर्ट के लिए आगे बेस प्लेट के साथ लग जाता है ये। और ये इसकी DJI की खुद की बेस प्लेट है, जो कि आप अगर आपके कैमरे पे लगा है तो आप किसी भी ट्राइपॉड या मोनोपॉड के साथ भी इसे यूज़ कर सकते हैं। तो बार बार आपको बेस प्लेट चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। और ये इसका चार्जर है, जो आप देख सकते हैं। चलिए अब हम इसे असेंबल करके दिखाते हैं आपको कि इसे कैसे असेंबल करना है। और ये इसकी बैटरी भी है। सबसे बिगेस्ट पॉइंट ये है कि ये रोनिन एस की ग्रिप और बैटरी भी है जो इसके साथ अटैच होगी, वो हम आपको अटैच करके दिखाते हैं। देखिए बहुत ईजी है। इसको हम जस्ट ऐसे शिफ्ट कर देंगे 1, 2 एंड 3। और ये इधर लगे हुए लॉक बटन को आप देख सकते हैं। ये लॉक बटन, इसको हम ऐसे आगे पुश कर देंगे और ये अपनी जगह पे रुक जाएगा। और इसके साथ इसका स्टैंड भी गाइस मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये इसका ट्राइपॉड भी है और इसकी लेंथ को भी बड़ा और करता है। ये देखिए, जैसा कि आप देख सकते हैं इसके अंदर 2 स्क्रू हैं, अलग अलग टाइप ऑफ। आप इसके अंदर मोनोपॉड के साथ भी इसे यूज़ कर सकते हैं। और ये इसके साथ इसका स्टैंड मिलता है। सो इसे हम इसके अब अंदर लगाएंगे। बहुत ही इजी है इसे लगाना। देखिए अब इसकी आप देख सकते हैं कि लेंथ इसकी और भी ज़्यादा बढ़ चुकी है। इसे पकड़ना बहुत ही कंफर्टेबल है, इसे हैंडल करना बहुत ही कंफर्टेबल है। और ये बहुत ही ईजी है इसे असेंबल करना। देखना आपने कुछ सेकंड ही लगे मुझे इसे असेंबल करने के लिए। अब इसके बाद मैं आपको सिखाऊंगा कि आपने कैमरे की बैलेंसिंग कैसे करनी है इसके ऊपर। सो चलिए वो शुरू करते हैं। हमारे पास कैनन 60 है। चलिए सबसे पहले हम इसकी बेस प्लेट कैमरे पे सेट करेंगे। कोशिश करें, क्योंकि ये 6D कैमरा, तो कैमरे के हिसाब से आपने कैमरा कौन सा है उसके साथ लेंस कौन सा लगाए, उस हिसाब से आपने बेस प्लेट की पोजीशन रखनी है।
अगर मानिए आपका 70-200 लगा है, जो कि उसकी लेंथ फिर आगे बढ़ जाती है, तो आपने इसको बेस प्लेट को इस तरीके से सेट करना है ताकि गिम्बल के ऊपर कम से कम लोड पड़े। तो यार ये कैमरा बहुत ही लाइट वेट है और इसकी हम बेस प्लेट जो है बिल्कुल सेंटर में रखेंगे। कैमरे को इस पर बैलेंस करना बहुत ही अपने आप में चैलेंज है, क्योंकि बहुत सारी प्रैक्टिस के बाद आप कैमरे को इस पर बैलेंस कर पाते हैं। तो सबसे पहले जो हमें है, कैमरा को रॉनिन एक्स पे लगाना है। देखिए कैमरा प्लेस करने के बाद आपने इस पे ये जो लॉक का बटन है हमने ऐसे पुश कर देना है और ये कैमरा ऊपर असेंबल हो जाएगा। और इसके बाद हम इसकी बैलेंसिंग करेंगे। बैलेंसिंग करने के लिए हमें ये जो 3 मोटर्स हैं, 1, 2 एंड जो 3 मोटर हैं, इन तीनों के ऊपर आप देख सकते हैं कुछ मेजरमेंट्स दिए गए हैं। ये जो हमारी पहली मोटर है, इससे हमारा ऊपर और नीचे कैमरा सेट होता है। हमें कोशिश करनी है जैसे कि ये नीचे की तरफ आ रहा है, तो हमें इसे बिल्कुल सेंटर में इस तरीके से इस नोज़ल की को ओपन करके हमने मूवमेंट देनी है इसको। देखिए इसको हम थोड़ा सा ऊपर पुश करेंगे सो दैट हमारा कैमरा ऐसे स्टेबल हो जाए एक जगह पर। जो आप देख रहे हैं जैसे कैमरा आगे की तरफ घूमा हुआ है, सो इसे हम बेस प्लेट से भी एडजस्ट कर सकते हैं। कैमरे को अगर हम थोड़ा सा पीछे करेंगे तो ये थोड़ा सा ऐसे सीधा हो जाएगा। देखिए अब हम इसे लॉक कर देंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं ये फ़िलहाल तो इस तरफ की तरफ स्टेबल हो चुका है। अब हम इसे बैक की तरफ आपको दिखाते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं फ़िलहाल ये बिल्कुल बैलेंस है। अगर मानो अगर आपका कैमरा इधर की तरफ ज़्यादा रोटेट कर रहा है तो आपने ये जो पीछे वाली मोटर के पीछे जो मार्किंग्स दी गई हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे, इसको लेफ़्ट राइट करके हमने इसे बैलेंस करना है। मैं फ़िलहाल इसको अनबैलेंस कर देता हूँ सो डैट आप समझ पाए। जैसे आपने देखा कि अगर हमने इसे थोड़ा सा भी इधर किया है, देखिए ये इधर की तरफ गिरने लग गया है। सो अब हमने इसे बैलेंस करना है, तो बहुत ही माइनर एडजस्टमेंट्स करके हमने इसे मूव करना है। देख सकते हैं अब ये वापस अपने जगह पे आ गया। और इसकी बिल्ट क्वालिटी जो इसकी आप देख सकते हैं, ये स्विचेस की बहुत अच्छी है, जिससे कि इसको ढीला करना और टाइट करना बहुत ही आसान हो जाता है। एंड लास्ट में देखिए आप तीसरी मोटर, अब हम इसे बैलेंस करेंगे। और इसे बैलेंस करने का तरीका ये है कि आपने रॉनिन को उठा के एक फ्लैट टेबल पर रखना है, जैसे कि ये ऐसे। और जब हमने रॉनिन को उठाना है सो कोशिश करनी है, जैसे आप देख रहे हैं ये तीसरी मोटर नीचे झुक रही है, तो इसको इस तरीके इसकी पोजीशन ऐसे होनी चाहिए, कैमरा और मोटर साथ में होने चाहिए। और वो हम ये वाली मार्किंग्स को सेट करके कर सकते हैं। ये अब हमने इसे सेट कर चुके हैं। अब मैं आपको इसे उठा के दिखाऊंगा। ये सब चीज़ें एक साथ होनी चाहिए, रॉनिन के साथ ये वाली मोटर और ये वाली मोटर सब पैरेलल होना चाहिए। तो समझिए आपकी कि तीसरी मोटर बिल्कुल बैलेंस हो चुकी है। बैलेंस करने का फ़ायदा ये होता है कि जैसे आप देख रहे हैं ये मोटर्स हैं 3, तो जितना अच्छा आप कैमरे को बैलेंस करेंगे उतनी ही ज़्यादा इसकी बैटरी कम यूज़ होगी और इसकी स्मूथनेस उतनी ही ज़्यादा होगी। सो आपने कोशिश करनी है कि कैमरे को पहले ही बिल्कुल अच्छी तरीके से बैलेंस कर लें। चलिए अब हम इसे ऑन करते हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही छोटा सा बटन है यहाँ पे ऑन का। इसको आप 2 सेकंड के लिए दबाएंगे और ये ऑन हो जाएगा, और ऑन होते ही इसमें एक बीप की आवाज़ आएगी। देखिए अभी ऑन हो चुका है, आप देख सकते हैं
ग्रीन लाइट इसमें ऑन है और इस टाइम ये मोड 1 पे एक्टिव है। सो देख सकते हैं आप, बहुत अच्छे तरीके से बैलेंस। चलिए अब हम इसके मोड्स के बारे में बात करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं इसके बैक साइड में 2 बटन है। एक बटन जो है वो है स्टार्ट और स्टॉप का, रिकॉर्डिंग का और स्टॉप का, और दूसरा देख सकते हैं एम का मतलब है मोड्स। जैसे कि आप देख सकते हैं इस टाइम ये मोड 1 पे एक्टिव है। सेकंड एंड थर्ड मोड्स भी इसमें है। सबकी अपनी अपनी स्मूथनेस और स्पीड है, आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं ये जॉयस्टिक जो कि इसका हाईलाइट फंक्शन है और ये बहुत ही अच्छी जॉयस्टिक है। अगर आप इसे लेफ़्ट की तरफ करेंगे तो देखिए कैमरे की मूवमेंट बिल्कुल भी जर्क नहीं आ रहा है। ऑनलाइन आपने देखा होगा कि लोग कह रहे हैं कि इसके मूवमेंट में जर्क आता है, लेकिन आप देख सकते हैं आपके सामने बिल्कुल भी जर्क नहीं है। इसको अगर आप और ज़ोर से करेंगे तो ये थोड़ा तेज़ घूमेगा, इसकी ये बहुत अच्छी बात है। अगर आप हल्का सा घुमाएंगे तो इसकी स्पीड बहुत हल्की रहेगी। तो इसके अंदर ये बहुत अच्छा फीचर है। और ये जो है आप देख सकते हैं इसकी पीछे की तरफ ये जो आप बटन देख सकते हैं बहुत ही अच्छा बटन है। अगर आप इसे 2 बार क्लिक करेंगे तो ये कैमरा जो है ये रीसेंटर हो जाएगा, देखिए। और इसका सबसे कूल फीचर जो आजकल व्लॉगिंग बहुत फेमस है, अगर आप इस बटन को 3 बार क्लिक करेंगे तो ये सेल्फी मोड में एक्टिव हो जाएगा। 1 2 3 देखिए। सो इससे आप ऐसे होल्ड करके आप इसे व्लॉगिंग कर सकते हैं, बहुत इजी है। एंड इसकी जो फील है ग्रिप की ये इतनी अच्छी है, बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है। ज़ूम टेक से ज़्यादा कंफर्टेबल है ये। और इसका वेट थोड़ा सा ज़रूर ज़्यादा है। और इसका ये बहुत ही कूल फीचर आप देख सकते हैं, फोकस के लिए है ये। और जो कैमरा इसके साथ कंपैटिबल हैं उनके साथ ये फोकस मोटर काम करता है, जो कि DJI Ronin से उनके कैमरे के साथ वायर के साथ कनेक्ट होता है, जो इसके साथ आपको मिलती है। सो आपको चेक करना पड़ेगा आपके पास कौन सा मॉडल है कैमरे का, और फिर आप चेक कर सकते हैं DJI की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके कि वो कैमरा के साथ सिंक्रोनाइजेशन करता है कि नहीं। एंड फ़िलहाल इसके साथ पैनासोनिक और सोनी के कैमरास जो हैं सिंक करते हैं। और अब इसका लेटेस्ट फर्मवेयर आया है और आप इसके साथ 5D Mark IV भी सिंक कर सकते हैं, और उसके साथ ये फोकस मोटर आपका पूरा काम करेगी। और 1DX Mark II का अभी इस Ronin के साथ ये फोकस मोटर काम नहीं करती है। सो उसके लिए हमें इंतज़ार है एक और इसका अपग्रेड का फर्मवेयर का। सो ये बहुत ही कूल फीचर है इसका। चलिए अब हम देखते हैं इसका इन्फिनिटी स्पिन, जिसके लिए कि DJI Ronin S बहुत ही पॉपुलर है, जो अभी हमने आपको एप्लीकेशन में से सेट करके बताया है। इसका रोल एक्सेस एंड वगैरह देखिए 360 ये घूम जाता है। कोई भी क्रिएटिव शॉट्स अगर आपने लेने हैं तो इसके साथ बहुत ही क्रिएटिव शॉट्स आप ले सकते हैं। ये पहली बार किसी गिम्बल में आया है। सो जैसा कि आप देखते हैं हॉलीवुड मूवीज़ में एंड सिनेमैटिक मूवीज़ में इस तरीके के शॉट्स होते हैं। अब ये पॉसिबल है DJI Ronin S में। सो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। सो आज के लिए इतना ही। ग्रे इंडिया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। नेक्स्ट पार्ट में हम इसके और भी सारे कूल फीचर्स कवर करेंगे। इसकी वीडियो टेस्ट हम लेके आएंगे, इसकी आपको स्टेबिलिटी दिखाएंगे कि कितनी अच्छी वीडियो में है। सो थैंक यू सो